मैं बैठे बैठे अपने चैनल का स्टेटस चेक कर रहा था कि कितने सब्सक्राइबर हुए। तभी मुझे बाहर से कुछ आवाज़ें आने लगी। मैं देखा यार ये क्या आवाज़ें आ रही हैं। तो मैं तुरंत भाग के गया और उस आवाज़ की दिशा में। तभी मैं देखता हूँ एक मशीन को। यार ये कौन सी मशीन है और इसी में से ये आवाज़ आ रही थी। अब मैं इस मशीन को हाथ लगा के देखता हूँ तो मुझे करंट मारने लग जाता है। मुझे समझ में नहीं आया कि आखिरकार ये मशीन है क्या। लग तो इन्वर्टर जैसा रहा था। फिर मैं जाता हूँ इसके आगे, क्योंकि हर एक मशीन के आगे उसका नाम लिखा रहता है। तो मैं देखता हूँ उसका नाम स्विचिंग केबिकल है। क्या आप लोग जानते हैं स्विचिंग केबिकल क्या होता है? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। इसमें आपका वैसे पोपट हो गया। तो मिलते हैं नए वीडियो में। जय भारत।